अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, ये है मेरे अमेरिकन बुली पपी 52 डेज़ के। सो गाइस, अभी आपने देखा ये खेलते खेलते गिर गया। तो ये है मेरे पास अमेरिकन बुली पपी से मेल है ये। तो मुझे बताएं ये क्वालिटी में कैसा है, कितना प्यारा है, प्लीज़ कमेंट्स कीजिएगा, ठीक है। और वो उसके पीछे भी मेरा एक और मेल है, वो भी पपी है, ठीक है, मैं वो भी मेल है। सो गाइस, बहुत मेहनत करता हूँ इनके ऊपर, बहुत जो है ना इनका, जी बहुत ज़्यादा मैं इनका ख्याल रखता हूँ। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए।